आइए आज करते हैं JBL पार्टीबॉक्स 310 का साउंड टेस्ट। चलिए ये स्पीकर को चालू करते हैं। स्पीकर का स्विच कहाँ है? यहाँ पर है। चालू हुआ। अब इसको करते हैं ब्लूटूथ से पेयर। ये पेयर हो गया है। चलिए इसका करते हैं साउंड टेस्ट। भाई तो खोल ही नहीं रहा है। तुमसे ना हो पाएगा। यहाँ पर बताए, यहाँ पर बेस बूस्ट है, इसको ऑन करते हैं। ये डीप बेस हो गया, ये पंची बेस हो गया, इसमें इफेक्ट भी है। देखिए बताए।